एक सुहानी सुबह आसमान गुलाबी था। फूलों पर ओस की बूंदें हौले से चमक रही थीं और उसी घास के बीच एक नन्हा सा अंडा धीरे धीरे हिलने लगा। अंडा टूटा और बाहर आई फ्लिफी, बादलों जैसी मुलायम बच्ची चिड़िया। उसकी आंखें आसमान के जितनी नीली और चमकदार थीं। पंखों पर ओस की बूंदें हीरों की तरह झिलमिला रही थीं। जंगल ने आज पहली बार इतना प्यारा जन्म देखा था। उसकी माँ मोरनी मीरा उसे देखकर रो पड़ी। तुम हमारे लिए आसमान की दुआ हो। दिन बीतते गए। सभी बच्चे उड़ना सीख चुके थे, लेकिन फ्लिफी उड़ नहीं पाती थी। वह हर सुबह ऊंची चट्टान पर खड़ी होकर हवा महसूस करती और कहती, मैं भी उड़ूंगी अपनी माँ की तरह। मगर जैसे ही छलांग लगाती वह गिर पड़ती। जंगल के कुछ बच्चे उसका मजाक उड़ाते। ये उड़ ही नहीं सकती, इसके पंख है ही नहीं। फ्लिफी चुपचाप सुनती, कभी बोलती नहीं, बस आसमान को देखकर मुस्कुरा देती। लेकिन उसके दिल में एक छोटी सी टीस रह जाती। एक दिन एक छोटा सा खरगोश टिम्मू झाड़ियों में फंस गया। सभी जानवर डर के मारे पास नहीं जाते थे, लेकिन फ्लिफी भागी। अपने छोटे छोटे पंखों से झाड़ी हटाई, टिम्मू को बाहर निकाला और उसे अपनी चोंच से दुलराती रही। टिम्मू बोला, तुम उड़ नहीं सकती हो, बट तुम सबसे ज्यादा बहादुर हो। उस दिन से दोनों सबसे अच्छे दोस्त बन गए। टिम्मू हर शाम उसे हौसला देता। एक दिन तुम जरूर उड़ोगी, क्योंकि तुम्हारा दिल आसमान जितना बड़ा है। एक रात जंगल पर भयानक तूफान टूट पड़ा। पेड़ उखड़ रहे थे, झील उफान मार रही थी, बिजलियां धरती को चीर रही थी। मीरा अपनी बच्ची फ्लिफी को सीने से लगाए बस एक ही प्रार्थना कर रही थी। अचानक तेज हवा ने एक पेड़ उखाड़ कर उनकी ओर गिरा दिया। मीरा ने फ्लिफी को धक्का दिया। दौड़ो! फ्लिफी बच गई, लेकिन उसकी मां पेड़ के नीचे दब गई। फ्लिफी कई दिनों तक कुछ नहीं खाती, न बात करती, न उड़ने की कोशिश करती। वह बार बार वहीं जगह जाती जहां उसकी मां ने उसकी जान बचाई थी। टिम्मू उसे संभालता रहा, लेकिन फ्लिफी के दिल में एक खालीपन था जिसे कोई नहीं भर पा रहा था। एक दिन एक बूढ़ा बाज आग्रवन फ्लिफी के पास आया। उसने उसे चुपचाप देखा और बोला, जिसे उड़ना होता है उसे गिरना भी पड़ता है। फ्लिफी हतप्रभ होकर बोली, बट मेरे पंख कमजोर है। कोई भी पंख कमजोर नहीं होता, कमजोर होता है दिल का भरोसा। आग्रवन मुस्कुराया। उसने उसे हर सुबह उड़ने की गुप्त तकनीकें सिखाईं। हवा को महसूस करो, डर को जाने दो, दिल को आगे रखो, शरीर खुद रास्ता ढूंढ लेगा। फ्लिफी धीरे धीरे फिर से मुस्कुराने लगी। कई हफ्तों बाद फ्लिफी ने फिर कोशिश की। उसने चट्टान पर खड़े होकर गहरी सांस ली। टिम्मू और आग्रवन उसे ताकते रहे। फ्लिफी ने छलांग लगाई। उसके पंख तेजी से फड़फड़ाए, शरीर डगमगाया। उसका दिल डर से कांप रहा था, लेकिन वह कुछ सेकंड तक हवा में रही। उसके चेहरे पर खुशी छलक पड़ी, लेकिन फिर वह नीचे गिर गई। आग्रवन बोला, आज तुम गिरी नहीं हो, आज तुमने उड़ना सीखा है। एक सुबह टिम्मू कहीं नहीं मिला। जंगल में उसके पंजों के निशान तो थे, लेकिन वह खुद नहीं था। फ्लिफी का दिल घबरा गया। उसे मां की याद आई, जिस दिन उसने मदद के लिए पुकारा था। फ्लिफी रोते हुए बोली, मैंने उसे बचाने का वादा किया था, उसे अकेला कैसे छोड़ दूं? वह टिम्मू को ढूंढने निकल पड़ी। बिना सोचे, बिना रुके फ्लिफी एक खतरनाक घाटी तक पहुंची। नीचे अंधेरा और तेज चट्टानें थीं। एक हल्की सी चीख सुनाई दी, टिम्मू! वह एक संकरी दरार में फंसा था, बहुत दूर, बहुत नीचे। वह रो रहा था। फ्लिफी, मैं यहाँ हूँ। यह दूरी वह चलकर तय नहीं कर सकती थी, उसे उड़ना ही था। फ्लिफी चट्टान पर खड़ी थी, वही चट्टान जहां कभी उसकी उड़ान टूट जाती थी। आज हवा पहले से तेज थी, दिल पहले से भारी और सपने पहले से ऊंचे। उसने आंखें बंद की। आग्रवन की हर सीख याद आई। जिसे उड़ना होता है उसे गिरना भी पड़ता है। टिम्मू की हर मुस्कान याद आई। मां की वह आखिरी आवाज, तुम हमारे लिए आसमान की दुआ हो। लेकिन आज उसका दिल आग की तरह जल रहा था। फ्लिफी ने हवा को महसूस किया, पंख फैलाए, आसमान की ओर देखा और धीमे से कहा, माँ, आज मुझे पकड़ लेना। और अगले ही पल वह छलांग लगा चुकी थी। हवा उसके नीचे से गुजर रही थी। चट्टान दूर होती जा रही थी, लेकिन इस बार वह नहीं गिरी। नीचे घाटी में टिम्मू सहमा बैठा था। फ्लिफी झुकी, उसे अपनी पीठ पर बिठाया और धीरे धीरे घाटी से बाहर ले आई। जब दोनों बाहर निकले, जंगल के सारे पक्षी और जानवर दौड़ पड़े। हर कोई आश्चर्य से आसमान की ओर देख रहा था। फ्लिफी, वही नन्ही चिड़िया, अब ऊंचाई की रानी बन चुकी थी। हर बच्चा उसके पास आता था।
उड़ना सीखने नहीं, साहस सीखने। उस रात फ्लिफी चुपचाप वापस उसी चट्टान पर पहुंची जहां उसकी मां ने आखिरी बार उसे बचाने के लिए अपने पंख फैलाए थे। फ्लिफी धीरे से आसमान की ओर देखती रही। उसने फुसफुसाकर कहा, माँ, मैं उड़ रही हूँ। आसमान में एक हल्की सी चमक फैली, जैसे कोई मुस्कुरा रहा हो, जैसे कोई कह रहा हो, गर्व है मुझे, मेरी बच्ची। फ्लिफी ने आंसू पोंछे। उसकी नीली आंखें फिर चमक उठी और उसने एक लंबी सुंदर उड़ान भरी, पहले से भी ऊंची, पहले से भी निडर। अब उसका डर खामोश था और उसके सपने जिंदा। इस तरह वही नन्ही सी फ्लिफी जो एक समय उड़ान से डरती थी, जंगल की सबसे दयालु, सबसे बहादुर और सबसे प्यारी उड़ाकू चिड़िया बन गई।